जय हिंद भाई लोग। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे और तैयारी को अपनी धार दे रहे होंगे। तो बहुत भाई लोग एक कमेंट आ रही थी कि भाई टाइपिंग कैसे करें। तो ये टाइपिंग वाला वीडियो हम बना देते पहले, लेकिन अभी टाइपिंग की ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी आप लोग अभी से टाइपिंग करेंगे तो कैपेसिटी बनी रहेगी। जैसे कि ये अंगुली है ना, ये शून्य हो जाता है, जैसे 5 मिनट करने के बाद शून्य हो जाता है पूरा। तो अभी से आप लोग 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा तक करेंगे तो ये काम करना अच्छा से चालू कर देगा। तो ये सभी लोगों के लिए BSF SCM वाले, SI वाले, आर्मी क्लर्क, दिल्ली पुलिस और जिस भी विभाग में SSC CGL, जिस भी विभाग में मांगता है कीबोर्ड टाइपिंग, उन सभी के लिए है। तो आप लोगों को बता दूं कि आप लोग मार्केट में जाइएगा। लोग मार्केट में जाएंगे तो जहाँ इलेक्ट्रॉनिक सामान मिलता है वहाँ पे आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को दिखा दूँ कि ये कीबोर्ड लेना है आप लोगों को। ये कीबोर्ड मिलता है, ये हमारा 250 का है, 250 रुपये। अब आपको कितने मिलेगा? पहले सस्ते वाला लीजिए, देख सकते हैं ये कीबोर्ड है। आप लोग कीबोर्ड लेना है ये। उसके बाद से ये OTG है जो कि मार्केट में मोबाइल की दुकान पे मिल जाएगा। OTG है, 30-40 रुपये का मिलेगा। तो इसको दोनों को लगा देना है और मोबाइल वाले जिसमें चार्ज होता है इसको उसमें लगा देना है। उसके बाद से हम लगा के दिखाते हैं आप लोग को। फाइनली हमारा कीबोर्ड लग गया है। तो जब आप लोग को मोबाइल में लग जाएगा तो कुछ सेटिंग करना होगा, वो देख लीजिए आप लोगों में सेटिंग है कि नहीं, देख लीजिए। यहाँ पे हमारा कीबोर्ड उठा लिया है। तो यहाँ पे जिस कलर में भी दिया होगा उस कलर में इसको यहाँ पे लाइट जल जाएगा, देख सकते हैं आप लोग। तो ये कीबोर्ड है, उसके बाद से आप लोग चला सकते हैं। टाइपिंग के लिए आप लोग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं जो कि प्ले स्टोर में मिल जाएगा। टाइपिंग का नाम है एक है, तो एक सोनी टाइपिंग है जिसको आप लोग प्रैक्टिस करते हैं, वन लाइनर होगा उसमें। और एक है टाइपिंग बाबा, उसको भी आप लोग को प्ले स्टोर में मिल जाएगा। आसानी से उसको डाउनलोड करके लॉगिन करके आप लोग कर सकते हैं उसमें। और मार्केट में कापी किताब की दुकान पे ये मिल जाता है टाइपिंग वाला, देख सकते हैं ये। इसको देख के आप लोग टाइपिंग कर सकते हैं, देख लीजिए इसमें। इसमें सब कुछ समझाया हुआ है कैसे करना है। इसको ले सकते हैं इंग्लिश से, देख सकते हैं आप लोग कैसे समझाया है सब। ये मार्केट में इजीली मिल जाएगा। अब इसका प्राइस पता नहीं दिया नहीं है, इस पर कितने का मिलेगा। तो आप लोगों को पता नहीं कितने का मिलेगा, लेकिन हम खरीदे थे तो ये 80 रुपये मिला था। अब आप लोग के इधर कहते कितना मिलता है हमको पता नहीं है। तो फाइनली आप लोग ले सकते हैं इसको, अच्छा है। और टाइपिंग डेली करना है, संडे को रेस्ट भी नहीं करना है, डेली करना है इसको। कम से कम आधा घंटा करना है। उसके बाद ये उंगली है सब शून्य हो जाता है 5 मिनट के बाद। तो आप लोग परेशान नहीं होना है, कम आता है मेरे भाई। तो आप लोग को परेशान ज़्यादा नहीं होना है कि फ्रीक्वेंसी कम हो रहा है तो छोड़ दें। टाइपिंग करते रहना है आप लोग को। जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आप लोग उंगलियां काम करना चालू कर देगी। और ये वाला बाएं हाथ का ये दो गो है ना, ये जल्दी काम नहीं करता है। इसको बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा तब ये काम करेगा, देख सकते हैं ये पूरा दबता ही नहीं है जल्दी, इससे कीबोर्ड का बटन हुआ दबता ही नहीं है। तो आप लोग परेशान नहीं होना है, प्रैक्टिस करते रहना है, हो जाएगा एक दिन। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं, वरना कोई भी दिक्कत नहीं है। बस उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ में आ गया होगा। जो भी डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं, और नहीं तो किसी और टॉपिक वीडियो बनाना हो तो बना देंगे। हमारा भी रनिंग है 29 तारीख को लखीमपुर खीरी, जिसको लखीमपुर खीरी में जिन भाइयों का होगा तो उन लोगों को बेस्ट ऑफ लक। चलिए।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।